सभी को राम राम। हिमाचल प्रदेश के पूर्ण राज्योत्सव दिवस के अवसर पर सभी हिमाचल वासियों को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। यह दिन हमारी प्रशासनिक व्यवस्था, पारदर्शिता और जनसेवा के प्रति प्रतिबद्धता का प्रतीक है। कामना है कि प्रदेश निरंतर प्रगति करे और हर नागरिक के जीवन में समृद्धि और विश्वास बना रहे। आशा करते हैं कि ये 2026 का जो साल है, हिमाचल प्रदेश सरकार ने प्रदेश के कर्मचारियों, पेंशनरों को 2026 तक का समय मांगा था और कहा था कि 2026 में हम प्रदेश के हर कर्मचारियों को उनके वित्तीय लाभ दे देंगे, उनके डीए दे देंगे, उनका एरियर, वेतन का जो एरियर है वो भी प्रदेश सभी कर्मचारी को दे दिया जाएगा। इस उम्मीद के साथ प्रदेश के सभी कर्मचारी साथियों की तरफ से, प्रदेश के सभी पेंशनर साथियों की तरफ से, हिमाचल प्रदेश सरकार से, हिमाचल प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री महोदय से आग्रह करते हैं कि जिस प्रकार आपने जो वादा किया था, आपने 3 साल का समय प्रदेश के कर्मचारियों से मांगा था, उस वादे के मुताबिक आप प्रदेश के कर्मचारियों का जो वित्तीय लाभ आपके पास पड़ा है, जिसको जो आपने देना है, जिसमें 2016 का वेतन आयोग का जो एरियर है, डीए का जो एरियर है और 13% जो डीए आपके पास पड़ा है, उसको देने का भी आप प्रयास करें। उम्मीद है कि आप अपने वादे को पूरा करते हुए प्रदेश के लाखों कर्मचारियों का, पेंशनरों को उनके लाभ देने का भी आप प्रयास करेंगे। इस अवसर के उपलक्ष्य पर, हिमाचल के पूर्ण राज्योत्सव दिवस के इस उपलक्ष्य पर प्रदेश का हर कर्मचारी आपसे उम्मीद लगा के बैठा है कि हमारा जो वित्तीय लाभ सरकार के पास पड़ा है उसको देने का भी आप प्रयास करें। सभी को राम राम।